अगर आपका कुत्ता इंसान की तरह पानी पीने की कोशिश करे तो पानी उसके मुंह से तुरंत बाहर गिर जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुत्ते अपने गाल को पूरी तरह बंद नहीं कर सकते। असल में कुत्ता अपनी जीभ को तेजी से पानी के ऊपर मारता है और जीभ नीचे जाकर थोड़ी टेढ़ी हो जाती है। फिर वो अपनी जीभ को जल्दी से ऊपर खींच लेता है। असल में पानी के ऊपर जब जीभ टकराकर टेढ़ी होती है तो उसे पानी उछलता है और पानी की एक लहर ऊपर उठ जाती है। फिर कुत्ता अपना मुंह बंद करता है और उस उठे हुए पानी के लहर को काटकर पकड़ लेता है और निकल जाता है। भाई तू क्यों इतनी गौर से देख रहा है? तू इंसान है, कुत्ता नहीं। वीडियो स्क्रॉल कर चल।